अभी आएगी। ये हमारी वंदे भारत ट्रेन आ चुकी है। अब इसमें हम जाएंगे, हाँ इसमें तो जाएंगे हम। अभी रुकेगी। वाह, ये बुलेट की तो स्पीड से चलती आ रही है। अरे कैसे चलती है अरे बस 2 मिनट रुक जा, पहले लोगों को चढ़ने दे फिर हम चढ़ेंगे इस पे। अभी हम सीट पे बैठते हैं।